it. सब्सक्राइब कीजिए हमारी यूट्यूब चैनल टेक्निकल भट्टू को और इस बेल आइकन को दबाएं लेटेस्ट वीडियो अपलोड सबसे पहले देखने के लिए। तो हेलो दोस्तों, तो आपने थंबनेल तो देख ही लिया होगा। चलो आगे बढ़ते हैं। अब आप लगा सकते हैं वीडियो रिंगटोन, वो भी ऑडियो रिंगटोन की जगह पे। और इस ऐप का नाम है BYNG। इस ऐप का नाम है। अब इसे ओपन कीजिए। ये वीडियो रिंगटोन लगाने वाला ऐप है। अब हम इसे इसमें से आप खुद की भी रिंगटोन सिलेक्ट कर सकते हैं। मैंने खुद की रिंगटोन सिलेक्ट कर रखी है। जैसे कि ये देखिए, मैंने खुद की रिंगटोन सिलेक्ट कर रखी है। ये देखिए, आप इस रिंगटोन को बदल भी सकते हैं। ये मेरी खुद की रिंगटोन है अभी। ये देखिए, ये जब जैसे ही आप इस ऐप को ओपन करेंगे, आपको कुछ परमिशन सेट करनी होगी। फिर उसके बाद ऐप का इंटरफेस कुछ ऐसा होगा। आप इस ऐप को ओपन कीजिए और अगर आप खुद की वीडियो सेलेक्ट करना चाहते हैं तो इस माई वीडियो ऐप के ऑप्शन पे आप क्लिक कर दीजिए। माई वीडियो के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आप अपनी कस्टम रिंगटोन सेलेक्ट कर सकते हैं। वैसे मैंने ये सिलेक्ट कर रखी है, ये देखिए। देखिए, ये हमारी रिंगटोन है, ये हमने सेलेक्ट कर रखी है। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही। इस चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाना और इस वीडियो को लाइक भी कर देना और शेयर कर देना। तो मिलेंगे दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। आप इस ऐप को डाउनलोड करने के लिए हमारे डिस्क्रिप्शन में इस ऐप का लिंक है, वो आप देख सकते हैं। तो चलिए हम मिलेंगे दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो।